हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जेसी स्टडी 95। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साइको टेस्ट या CBAT कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट और स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट जो RRB NTPC में अभी CBT 2 के बाद होने वाला है। आप अपनी प्रिपरेशन पर लगे रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए और अपने आप को और ज़्यादा निखारते रहिए। आज की वीडियो में बात करेंगे साइको टेस्ट क्या होता है, इसको किस बुक से पढ़ना अच्छा रहेगा हमारे पेपर के लिए, और साथ के साथ कौन सी टेस्ट सीरीज लगाएं, ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल जेसी स्टडी 95 को और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो को। पहले उन सभी एस्पिरेंट्स को मेरी तरफ से बहुत सारी बधाइयाँ जिन्होंने CBT 1 और 2 दोनों क्लियर किए हैं और अब अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर रखी है इन्होंने CBAT और टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। एंड ऑल द बेस्ट फॉर अपकमिंग एग्जाम एंड अपकमिंग टाइपिंग टेस्ट। पहले हम बात करते हैं CBAT, ये होता क्या है और कौन कौन सी पोस्ट के अंदर ये इंक्लूड है। तो हम बता दें आपको कि ये उन कैंडिडेट्स के लिए है जिन्होंने ट्रैफिक असिस्टेंट या फिर स्टेशन मास्टर की पोस्ट का सिलेक्शन कर रखा है। इसके अंदर जो क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे, हर जो बैटरी होगी उसके अंदर T स्कोर होना चाहिए मिनिमम 42 मार्क्स का, जिसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। साथ के साथ अगर हम क्वालिफ़िकेशन वेटेज देखें इसका, तो 70% CBT 2 के नंबर जो हैं काउंट होंगे और 30% काउंट होंगे CBAT के। और जो मेरी बाकी की अदर पोस्ट हैं जिनके अंदर ट्रैफिक असिस्टेंट या स्टेशन मास्टर की पोस्ट नहीं है, उनके अंदर सिंपल सा प्रोसेस होगा और वो क्या होगा, CBT 1, CBT 2, टाइपिंग टेस्ट, DV, मेडिकल और जॉइनिंग लेटर। और अगर हम बात करें CBAT की, इसके अंदर CBT 1 और 2 के बाद सीधा आ जाएगा CBAT और फिर DV, फिर मेडिकल और फिर जॉइनिंग लेटर। ठीक है, स्टार्ट करते हैं CBAT के बारे में। अभी हम बात करेंगे CBAT के सेक्शंस कौन कौन से हैं। तो CBAT को RRB ने 5 सेक्शन के अंदर डिवाइड किया है जिनको क्वालिफाई करना ज़रूरी है और हर सेक्शन के अंदर T42 मिनिमम मार्क्स लेने ज़रूरी हैं। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेते हैं इनके बारे में, इन 5 सेक्शन के बारे में, जिसमें से पहला आएगा इंटेलिजेंस टेस्ट, दूसरा होगा मेरा सिलेक्टिव अटेंशन टेस्ट, तीसरा होगा मेरा स्पेटियल एनालाइज टेस्ट, 4th नंबर पे आएगा मेरा इंफॉर्मेशन ऑर्डरिंग टेस्ट और 5वें नंबर पे आएगा मेरा पर्सनैलिटी टेस्ट। ये 5 सेक्शन हैं जिनमें हमें T42 नंबर मिनिमम लेने होंगे और इनको क्वालिफाई करना होगा। इसके बाद हम बात करते हैं टेस्ट बैटरीज। आगे टेस्ट बैटरीज की बात की थी ना, अब टेस्ट बैटरीज क्या है, ये हर पोस्ट के अकॉर्डिंग डिफरेंट इसकी रिक्वायरमेंट होती है। अगर मैं लोको पायलट की बात करूँ तो अलग होगी, असिस्टेंट स्टेशन मास्टर की अलग होगी, स्टेशन मास्टर की अलग होगी। यहाँ पे जैसे हम बात करते हैं असिस्टेंट स्टेशन मास्टर के बारे में, तो पहली बैटरी होगी ओड फिगर आउट। मतलब इसमें से आपको क्या करना है, आपको अटेंशन दिखानी है। ओड फिगर आउट मतलब यहाँ पे आपको 5 ऑप्शन दिए जाएंगे जिनमें से 4 ऑप्शंस लाइक होंगे, मतलब एक जैसे होंगे, और एक ऑप्शन डिफर होगा जो उन और चारों जैसा नहीं दिखाई देगा, उसको यहाँ पे ओड करना है, आउट करना है। फिर सिमिलर फिगर दी जाएगी, सेम फिगर दी जाएगी, उसके अंदर आपको डिफरेंस निकालने हैं, शॉर्ट रूट निकालना है किसी चीज़ को सर्च करने का। अगला एप्टीट्यूड टेस्ट होगा जिसमें नंबर बेस भी हो सकता है, अल्फ़ाबेटिक भी हो सकता है। फिर नंबर बेस्ड टेस्ट होगा, आपको नंबर दिए जाएंगे, फिर आपसे पूछ लिया जाएगा कि ये नंबर आपने कहाँ देखा था, कैसे इसको लिंक करना है, ये सारी चीज़ें। अब हम बात करते हैं डिटेल व्यू सेक्शंस का एप्टीट्यूड टेस्ट के अंदर, RRB के अंदर, जो भी हमने 5 बैटरीज पढ़ी उनके बारे में। पहले आता है एबिलिटी टू डिफ्रेंशिएट, मतलब ये आपकी इंटेलिजेंस मेजरिंग को मापने के लिए होगा कि आपके अंदर इतनी एबिलिटी है कि नहीं है कि आप जो चीज़ें दिखाई दे रही हैं उनको डिफ्रेंशिएट कर सको, मतलब उनको छाट सको। इसके लिए क्या होगा, इसमें 5 ऑब्जेक्ट आपको दिए जाएंगे जिनमें से 4 सेम होंगे और आपको उसे एक डिफरेंट को अलग करना है और उसको मार्क करना है, आंसर प्रोवाइड करना है बाय क्लिकिंग ऑन इट। आप क्लिक करेंगे और आंसर आपका लॉक हो जाएगा। अगला जो मेरा है मेजरिंग फॉर सिलेक्टिव अटेंशन, आपकी अटेंशन सिलेक्ट करने के लिए, मतलब आप कितना फोकस रहते हो किसी चीज़ के ऊपर, ये देखने के लिए। इसके लिए आपको क्या किया जाएगा, ओड नंबर दिए जाएंगे, उनके साथ इवन नंबर दिए जाएंगे, आपको ओड नंबर्स को इग्नोर करना है,
इवन नंबर को प्रोवाइड जो दे रखा है उनको रो और कॉलम में सबमिट करना है और राइट क्लिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, अगला है मेरा स्पाइटल स्कैनिंग एबिलिटी टेस्ट। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर क्या होगा, हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना होगा दो स्पोर्ट्स के बीच में, चाहे वो अल्फ़ाबेटिक बैरियर्स हो सकता है, स्क्वेयर्स होम हो सकते हैं, नंबर ऑफ हाउसेस हो सकते हैं, एक सिलेक्टिव डिस्टेंस के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, आंसर निकालना है। किसमें, स्पाइटल स्कैनिंग एबिलिटी टेस्ट के अंदर। अगला है मेरा एक्ट अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन। मतलब यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि आप इंस्ट्रक्शंस को ओबे करते हो या नहीं करते हो, उस चीज़ का यहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा। किसके अंदर, CBAT के अंदर। इसमें क्या होगा, इसमें सेक्शन दिए जाएंगे आपकी एफिशिएंसी को चेक करने के लिए, और फिर आपको काम करना है जो आपको इंस्ट्रक्शन दी गई है उनके अकॉर्डिंग। इसमें टेबल्स होंगी, टेस्ट फिगर होंगे और इंस्ट्रक्शंस दी जाएंगी कि आपको कैसे ऐड करना है या फिर कैसे सब्ट्रैक्ट करना है, और वहाँ पे क्रॉस का साइन दिया होगा कि आपको यहाँ पे क्या डालना है, क्या आंसर करना है। जैसे हम रीजनिंग के अंदर करते हैं ना, एक नंबर दिया जाता है, उन पे प्लस माइनस सब्ट्रैक्शन, मतलब जो बोर्ड मास के रूल्स होते हैं वो लगाए जाते हैं, फिर एक नंबर को क्रॉस कर देते हैं कि यहाँ पे क्या फील होगा, वो सारी सिचुएशन। ठीक है, इसके बाद आता है पर्सनालिटी एनालिसिस। पर्सनालिटी एनालिसिस के अंदर क्या होता है आपका, इसके अंदर आपको एम दिया जाता है आपका एटीट्यूड चेक करने के लिए। मतलब ये टेस्ट होता है कि आपका एटीट्यूड है भी कि नहीं है इस पोस्ट के लायक, उसका एटीट्यूड चेक करना होता है। किसमें, पर्सनैलिटी एनालिसिस में। इसमें आपको स्टेटमेंट्स दी जाएंगी और उन स्टेटमेंट्स को अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, आंसर करना है। आंसर गलत हो या सही हो वो मायने नहीं रखता, आपको यहाँ पे आंसर्स करना है। रॉन्ग है राइट है वो डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन के ऊपर। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं बेस्ट बुक और टेस्ट सीरीज कौन सी रहेंगी CBAT के लिए। मेरा सजेशन है कि आप रुक्मणी को फॉलो करें पहले, इससे को प्रिपरेशन के लिए लें। आप इसके साथ साथ किरण पब्लिकेशन की बुक को भी ले सकते हैं या उपकार को भी ले सकते हैं, बट मेरा सजेशन है कि आप पहले रुक्मणी को करें। साथ के साथ अगर आपको टेस्ट लगाने हैं तो टेस्ट के लिए आप टेस्ट बुक ऐप पे जा सकते हैं और वहाँ पे जाके टेस्ट लगा सकते हैं। अब हम बात करते हैं टेस्ट मोड की। टेस्ट मोड में आप देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे 5 क्वेश्चंस को सेट किया है 5 कॉलम्स के अंदर। इनमें से आपको एक डिफर वन को सिलेक्ट करना है। ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। मैंने यहाँ पे एक वीडियो भी अटैच किया है इस चीज़ के लिए, ताकि आपको इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे आपको कैसे क्या करना है वहाँ पे पेपर के टाइम पे। आप इस चीज़ को जा भी सकते हो, RDSO की साइट पे जाके वहाँ निकाल सकते हो इस चीज़ को। पहले आपको यहाँ पे देखो साइन इन करना होता है। यहाँ पे देखिए इंस्ट्रक्शन वाले पेज पर आप पहुँच गए। सारी चीज़ें बताई गई हैं कि आपको कितने क्वेश्चन मिलेंगे, कितने मिनट का टाइम मिलेगा, रॉन्ग क्वेश्चन का या फिर कौन सा क्वेश्चन ओके हुआ है, कौन सा रिजेक्ट हुआ, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगी। जो आंसर आप कर चुके होंगे उस पर ग्रीन होगा, और जो यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे आंसर जो आप कर देंगे वो ग्रीन हो जाएगा, जो आपने आंसर नहीं किया वो रेड होगा, और जिस पे आप अब तक गए ही नहीं है वो ब्लैंक रहेगा वहाँ पे। सिंपल सा ग्रे कलर में दिखाई देगा। तो ये सारी इंस्ट्रक्शंस आपको मिलेंगी, आपको कितना टाइम मिलेगा, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। यही सेम पेज आपको वहाँ पोर्टल पर खुल के आएगा। फिर आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है इंस्ट्रक्शंस को, रीड जो इंस्ट्रक्शंस कि आपका लोड करेगा कि आपके पास कोई भी ऐसा गैजेट नहीं है जो आपको डिबर्ड करने के लिए हेल्पफुल हो, सीधे प्रोसीड हो जाएंगे। वो उसकी इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक कीजिए। आप रेडी टू बिगिनिंग करेंगे तो आपके सामने टेस्ट खुल के आएगा। टेस्ट जैसे हम कह रहे हैं यहाँ पे देखिए हर एक सेक्शन से 10 क्वेश्चन होंगे। हर क्वेश्चन को करने के यहाँ पे 4 मिनट की लिमिट दी गई है, आपको यहाँ पे करना है। ये देखिए ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे जैसा कि मैंने आपको इमेज के अंदर यहाँ दिखा रखा है। आप यहाँ देख सकते हो सेम क्वेश्चंस यहाँ पे हैं। कि 5 ऑप्शंस होंगे, इसमें 5 ऑप्शन दिए गए हैं, चुनना है, आपको रीड करना है इंस्ट्रक्शंस को पहले बिल्कुल टाइम लगा के। फिर उन 5 पॉइंट्स जो आपको ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से एक राइट वन को सिलेक्ट करना है, और इस इमेज के अंदर आपको ये भी दिखाया जाएगा कि वो 5 ऑप्शन को क्लिक करने के लिए जो ऑप्शंस दिए हैं वो कैसे दिए जाएंगे। 5 ऑप्शंस में से देखिए जो पहला, तीसरा और चौथा और पांचवा है वो सेम साइज के लग रहे हैं, लेकिन जो दूसरे नंबर का जो इमेज है वो इन्वर्टेड है, तो यहाँ पे दूसरा नंबर हो जाएगा। सेम चीज़ यहाँ पे है। यहाँ पे आप ये इस टाइप के क्वेश्चन बेसिकली आपकी एप्टीट्यूड को देखने के लिए कि आप कितने इंटेलेक्चुअल हो, किस कंडीशन में कैसे रिएक्ट करते हो,
चीज़ों को डिस्टिंग्विश कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, कैसे कंडीशन में आप कैसे सर्वाइव करोगे, ये सारी चीज़ें आपकी मैनेज करने के लिए, देखने के लिए CBAT किया जाता है। यह वीडियो में आप देख सकते हो 5 ऑप्शन देंगे, जो आपका राइट ऑप्शन होगा आपको उसको ऐसे क्लिक करना है और सेव करना है, फिर आप अगले क्वेश्चन पे जाएंगे। ऐसे आपको यह वीडियो स्टार्ट करनी है, ठीक है। अब हम बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट या स्किल टेस्ट की, जिसका पेपर 12 अगस्त 2022 को होना तय हुआ है। लैंग्वेज सिलेक्शन की ऑलरेडी पोर्टल ओपन हो चुका है, आप वहाँ पे जाके कर सकते हैं अपना लैंग्वेज सिलेक्शन, हिंदी या इंग्लिश, जो भी लैंग्वेज में आप देना चाहें। इसमें क्या होगा, आपकी नेट स्पीड चाहिए 30 वर्ड्स पर मिनट की इंग्लिश के अंदर, और अगर मैं हिंदी की बात करूँ तो हिंदी के अंदर मुझे ये चाहिए 25 वर्ड पर मिनट, जिसके अंदर 80% मैक्सिमम 8% मिस्टेक्स अलाउड होगी। मतलब आपको 92% एक्यूरेसी लेके आनी ही आनी होगी अपने पेपर के अंदर, टाइपिंग के अंदर, ठीक है। इसके लिए आप किसी भी टाइपिंग टूल को आप फॉलो कर सकते हो। ऑनलाइन में बहुत सारे टाइपिंग टूल्स हैं जो आपको आपकी एक्यूरेसी को सर्च करने में, देखने में और आपकी एक्यूरेसी को इम्प्रूव करने में आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल JC Study 95 को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।